अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अकरम खान जतोई और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जतोई इलेक्ट्रॉनिक्स एंड व्लॉग्स। जैसा कि आपको पता है कि आजकल माह रमज़ान का महीना चल रहा है, तो आज रमज़ान की है 26 तारीख, अप्रैल की 6 तारीख और जो साल चल रहा है वो 2024 का चल रहा है। आज की नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। जैसा कि आपको मेरे सामने भी नज़र आ रहा है, वीडियो में नज़र आ रहा है कि मैंने आज जो है HD रिसीवर, सेटेलाइट रिसीवर मैंने आज खोला हुआ है। तो इसके हवाले से ही आज की जो मेरी वीडियो है इसके हवाले से ही है। इसका जो मसला आ रहा था ना, इस कस्टमर ने इसका बताया है कि ये जो यहाँ पे एलन भी जो लगती है ना पीछे, यहाँ पे जो डिश से वायर आ रही होती है, वो इसके यानी कि टूट गए थे। वो इसका जो पोर्ट थी वो ख़राब हो गई थी सारा कुछ। ये जैसा कि आप देख रहे हैं, फिर इसको मैंने अभी फिक्स कर दिया है। इसके ऊपर जैसे ये सामने अभी OK 46 वाला कवर लगा हुआ है, इस तरह का एक ऊपर कवर लगा हुआ था, ये नीचे पड़ा हुआ है, जो ये मैंने निकाला है, इसको निकाला है और इसको मैंने फिर रिपेयर किया है। इसको लगाने के लिए आपके पास काव्या कली वगैरह जो है वो बिरोजा लाजमी होना चाहिए। पहले जब रिसीवर को खोलना चाहिए तो रिसीवर को क्लीन कर लेना चाहिए, साफ़ कर लेना चाहिए किसी बुरश वगैरह से, तो ये भी रिसीवर के लिए अच्छा होता है। ये जैसा कि मैंने किया, ये देखें, ये मेन बोर्ड भी रिसीवर का चमक रहा है और ये इसकी पावर सप्लाई है, ये भी इसकी बिल्कुल अच्छी तरह से चमक रही है। तो इसका हल ये होता है कि पहले इसकी जो ये ग्रिपें वगैरह निकालनी होती हैं बोर्ड से, और निकालने के बाद बोर्ड भी बाहर निकाल लेना चाहिए। तो कावे को गर्म करके पहले ये जो कवर लगा हुआ होता है ना, ये उसका है, यानी कि जो पोर्ट थी वो LNB वाली उसका था, ये उसको मैंने निकाल दिया। ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये दूसरा ये अभी लगा हुआ है, ये दूसरी पिन है। तो मैंने वो निकाल के तो उसकी जगह पे फिर मैंने ये अभी सेटिंग की है। ये मैंने ये आप देख सकते हैं, जैसा कि ये वार्शल वगैरह लगा के, बाहर नट वगैरह लगा के मैंने इसको फिक्स कर दिया है। तो इसका जो दूसरा हल भी होता है वो भी आप लोग कर सकते हैं। तो ये जो दूसरी वाली ये नज़र आ रही है ना, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। इसकी टाका निकाल के आप उसमें टाका भी लगा सकते हैं, ये भी चल जाएगी ये। लेकिन फिर मसला होता है कि वे कहाँ वायर लगानी है, कहाँ नहीं लगानी, तो कस्टमर को पता होता है कि इसकी वायर कहाँ पे लगानी होती है और कहाँ पे नहीं लगानी होती। तो इसी वजह से भी फिर मसला हो जाता है और कुछ कस्टमर जो है ना इसके ऊपर एतराज़ भी करते हैं कि ये क्या, हमारा रिसीवर ख़राब हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो इससे बचने के लिए बेहतर है कि जैसा कि ओरिजिनल काम होना चाहिए वैसे ही करना चाहिए। यह अभी मैंने इसको वो निकाल के ग्रिप, तो इसके टाँके इसके ऊपर फिर लगा दिए हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो ये अभी बिल्कुल फिक्स हो चुका है। इसको मैंने चला के चेक भी किया है, बिल्कुल ये ठीक है। ये ग्रिप इसकी मैंने ये निकाल दी थी, ये जैसा कि नज़र आ रही है आप लोगों को। तो अगर आपके पास काव्या है, कली है, बिरोजा है, तो आप ये काम खुद भी घर पे कर सकते हैं। वीडियो देखिएगा, अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।